बहुत ही चटपटा स्वीट कॉर्न चाट बनाने के लिए हम लेंगे स्वीट कॉर्न एकदम फ्रेश फ्रेश। इसे हम अच्छे से छील लेंगे। छीलने के बाद हम इसे अच्छे से इसके दाने को निकाल लेंगे। निकाल के हम इसे बॉईल कर लेंगे। तो बॉईल करने के बाद हम कुछ वेजेस ले रहे हैं, यानी खीरा, टमाटो, ऑनियन और मिर्च और लेमन। इसे हम थोड़ा बटर में सौटे करेंगे। इसमें थोड़ा सा डालेंगे काला नमक, थोड़े लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर। इसे सौटे करने के बाद हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। इसमें डालेंगे खीरा, प्याज, टमाटर और हरी मिर्च, नींबू का रस, थोड़ा सा केचप डालेंगे, खट्टा मीठा तीखा वाला। और ये हमारा स्वीट कॉर्न चाट बनकर रेडी है। तो एंजॉय कीजिए, गर्मा गर्म बहुत ही टेस्टी लगता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बाय बाय।